अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। आप सब लोग कैसे हो? आई होप कि आप ठीक ठाक होंगे और मेरे देखने वाले जहाँ भी रहे खुश रहें। तो पहले जिसने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो वो पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब, शेयर और लाइक करें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और आज मैं बना रही हूँ चिकन सैंडविचेस और इसमें उसके लिए मुझे चाहिए चिकन। मैंने बॉयल करके रखी है। ये है खीरा और ये है बंद गोभी, मैंने बारीक बारीक काट लिए। और ये है ब्लैक पेपर और ये है मायोनीज और ब्रेड। तो चलो स्टार्ट करते हैं। पहले मैं इस बाउल में ऐड करूँगी चिकन और अब मैं इसमें ऐड करूँगी बंद गोभी, ब्लैक पेपर और मायोनीज। मैंने मायोनीज डाल दी और मैंने इसे मिक्स कर दिया है। अगर आप लोग चाहे तो इसमें बॉइल्ड एग भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन मैं एग नहीं डाल रही। इसकी रेसिपी बहुत सिंपल है और ये सैंडविचेस बहुत लाइट होते हैं, बहुत मज़े के होते हैं। ये रेडी हो गया है और अब मैं इसे ब्रेड पर लगाऊंगी। अगर आप लोग चाहे तो ब्रेड से ये साइड्स कट कर सकते हैं। ये देखें, मैंने इस पर चिकन लगा दिया और अब मैं इस पर खीरा रखूँगी। बस ये सैंडविच तैयार है। अब मैं इसे कट कर लूँगी। ऐसे भी कट कर सकते हैं और ऐसे भी कट कर सकते हैं, आप लोग की अपनी मर्ज़ी। और शिट, टूट गया। ये देखिए सैंडविचेस रेडी हो गए हैं। तो ये थी मेरी आज की रेसिपी। अगर आप लोगों को मेरी वीडियो अच्छी लगे तो कमेंट में ज़रूर बताना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। कल एक नए व्लॉग में आप लोगों से मुलाकात होगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।